एवरीवन, आज हम सीखेंगे थोड़े कॉम्प्लेक्स लेटर साउंड्स। ये लेटर साउंड्स ऐसे हैं जिनमें मिस्टेक्स होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो आज इस वीडियो में इन लेटर साउंड्स को गौर से सुनिए ताकि आप काफ़ी सारे इंग्लिश के वर्ड्स का उच्चार सही तरीके से करना सीख जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो एंड वेलकम एवरीवन, आप देख रहे हैं प्रो पर्सोनिफाई विद भक्ति। हमने हमारे पिछले वीडियोस में सीखे थे वाउल साउंड्स एंड कॉन्सोनेंट साउंड्स। आज हम सीखेंगे थोड़े से कॉम्प्लेक्स लेटर साउंड्स, यानी ये लेटर साउंड्स ऐसे हैं जिसमें कुछ लेटर्स साथ मिलकर एक तीसरा ही साउंड प्रोड्यूस करते हैं। तो ये साउंड सीखने के लिए ज़रूरी है कि आपको आपके वाउल साउंड्स और कॉन्सोनेंट्स के साउंड्स अच्छी तरह से याद हों। तो इन वीडियोस को पहले आप अच्छी तरह से देख लें और फिर इस वीडियो को देखें। तो हमारा आज का पहला साउंड होगा लेटर ओ। नॉर्मली कहता है ओ एंड ए कहता है ए, लेकिन जब ओ और ए साथ आते हैं तो ये दोनों मिलकर कहते हैं ओ। जैसे एग्जाम्पल लोड, LOAD, लोड। लोड में ओ और ए साथ मिलकर कहते हैं ओ। एक और एग्जाम्पल है गोट। गोट में भी ओ और ए साथ मिलकर कहते हैं ओ। तो आप जब नया ऐसा कोई शब्द देखेंगे आप इसे प्रोनाउंस करेंगे इस तरह, ग ओ ट एंड ल ओ ड, लोड। इस तरह से आपको आसानी से उच्चार आ जाएगा। इसका एक विकल्प और है, जब ओ और डब्ल्यू साथ आते हैं तो ये दोनों मिलकर भी ओ कहते हैं। एग्जाम्पल बो, ब ओ, बो। BOW में भी OW साथ मिलकर ओ कहते हैं। इसका एक और एग्जाम्पल है स्लो, SLOW, स्लो। देखा आपने, ओ और डब्ल्यू ने मिलकर ओ का ही उच्चार दिया। तो इस तरह आप शब्द को तोड़ तोड़ कर अगर पढ़ेंगे तो आप अच्छी तरह से सही तरीके से पढ़ पाएंगे। जैसे स ल ओ, इट बिकम्स स्लो। ओ का एक और विकल्प है, जैसे कि मैंने हमारे सबसे पहले वीडियो की टिप में कहा था कि ऐसा जब कोई शब्द होता है जिसके बीच में अगर ओ है और उसके अंत में ई लग जाएगा तो जो नॉर्मली ओ कहता है तो उस शब्द में ओ कहेगा ओ। मैंने एग्जाम्पल दिया था आपको होप, HOPE, होप। तो जब बीच में ओ होता है और अंत में ई होता है तो इसका उच्चार भी होगा ओ। इसका एक और उदाहरण है जोक, JOKE, जोक। तो हमारा अगला उदाहरण है AI। ए जब अलग से रहता है तो वो कहता है ए, और आई अलग से कहता है ए। लेकिन जब ए और आई साथ आते हैं तो ये दोनों मिलकर कहते हैं ए। जैसे एग्जाम्पल लेड, LAID, लेड। दूसरा उदाहरण है बेट, BAIT, बेट, ट। इसका एक और विकल्प है, जब ए और वाई ये दोनों भी साथ आते हैं तो कहते हैं ए। वैसे ए कहता है ए और वाई कहता है य, मगर जब ए और वाई साथ आते हैं तो ये कहते हैं ए। जैसे एग्जाम्पल DAY, डे, ड ए। जैसे SLAY, स्ले, SLA। इसका आखिरी विकल्प है ए और ई। जैसे किसी शब्द के बीच में अगर ए है और उसी शब्द के अंत में अगर ई लग जाएगा तो वो जो नॉर्मल उच्चार है, जो साधारण उच्चार है ए का, ए, उसको खींचकर कर देगा ए। एग्जाम्पल गेट, GATE, गेट। तो देखा आपने, जैसे गेट में बीच में ए आता है और एंड में ई आता है तो ए का उच्चार बन जाता है ए। एक और एग्जाम्पल है नेम, NAME, नेम। यहाँ पर भी जब बीच में ए आता है और एंड में अगर ई आता है
तो ए का उच्चार बन जाता है ए। हमारी अगली शब्दों की जोड़ी है आई और ई। वैसे तो आई कहता है ई और ई कहता है ए, मगर जब आई और ई एक साथ आते हैं तो ये दोनों मिलकर कहते हैं आई। इसका उदाहरण है टाई, TIE टाई यानी बांधना, और LIE लाई यानी कि झूठ बोलना। इसका एक विकल्प है IGH। जब आप IGH इन 3 अक्षरों को एक साथ देखेंगे तो आप उच्चार करेंगे आई। जैसे कि इस शब्द में हाई, HIGH, हाई यानी ऊंचा। जैसे कि नाइट, NIGHT, NIT, नाइट। इसका एक और विकल्प है, जब आई किसी शब्द के बीच में आता है और ई अंत में आता है तो उसका उच्चार होता है आई। जैसे कि 5, FIVE, 5, और जैसे कि 9, NINE, 9। हमारी अगली शब्दों की जोड़ी है ई और ई यानी डबल ई। वैसे ई कहता है ए, मगर जब 2 ई एक साथ आते हैं तो दोनों मिलकर कहते हैं ई। जैसे कि सी यानी देखना, SEEC। इसका एक और उदाहरण है MEET, मीट यानी मिलना। इसका विकल्प है EA। जब ई और ए भी साथ आते हैं तो दोनों मिलकर कहते हैं ई। जैसे TEA, टी यानी चाय, और SEAC यानी समंदर। इसका एक और विकल्प है ई जब शब्द के बीच में आता है और ई जब शब्द के अंत में आता है तब भी उच्चार हो जाता है ई। जैसे कि मीम। मीम ये बहुत ही ज़्यादा मिसप्रोनाउंस्ड वर्ड है आजकल का। काफ़ी लोग इसे, कुछ लोग मेमे कहते हैं, कुछ मेम्स कहते हैं, बट इसका सही उच्चार है मीम, MEME, मीम। और ईव, EVE, ईव यानी शाम। हम चलेंगे हमारे अगले शब्दों की जोड़ी की ओर और वो है UE। यू अकेले कहता है अ और ई कहता है ए, मगर जब यू और ई साथ मिलते हैं तो दोनों मिलकर कहते हैं यू। जैसे कि इस शब्द में TRUE, ट्रू। एक और उदाहरण है स्टैच्यू, STATUE, स्टैच्यू। यू यह उच्चार EW से भी मिलता है, यानी ई और डब्ल्यू जब साथ मिलते हैं तो दोनों मिलकर कहते हैं यू। जैसे कि न्यू, NEW, न्यू, और फ्यू, FEW, फ्यू। इसका एक और विकल्प है, जब यू किसी शब्द के बीच में रहता है और ई अंत में लगता है तब भी इसका उच्चार होता है यू। जैसे कि क्यूब, CUBE, क्यूब, और ट्यून, TUNE, ट्यून। इन शब्दों में यू बीच में है और क्योंकि ई एंड में है तो इसके स्वर का उच्चार होगा यू। तो ये था आज का शब्दों का मैजिक। और आज की टिप है लेटर F। लेटर F कहता है फ, जैसे F से फैन और F से 5, मगर P और H जब मिलते हैं तो ये भी कहते हैं फ। जैसे कि फोनिक्स, PHONICS, फोनिक्स। तो ये थी आज की टिप। मुझे बताइए आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है इस चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो की जानकारी मिलती रहे। मुझे उम्मीद है कि आपका दिन बहुत बहुत शुभ होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।